अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर काज़ी अंसर अली। खांसी पे बात कर रहे हैं। खांसी की एक नई रेमेडी कास्टिकम। कास्टिकम के अंदर क्या होता है कि जो आपके एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं, बलगम अखराजात होते हैं, वो बड़े स्कैंटी होते हैं, निकलने में मसला करते हैं। फोमी कलर का, फोमी टाइप आपका जो म्यूकस होता है, सुबह उठ के गले को करके उसको बड़ी ज़ोर से निकालना पड़ता है। और इसकी जो खांसी होती है वो ज़्यादातर रात को होती है, और कोल्ड ड्रिंक के बाद वो बेहतर हो जाती है, ठंडे पानी से वो बेहतर होती है। और खांसी करके इसका एक बड़ा पर्टिकुलर सिम्टम है कि खांसी करते वक्त आपकी हिप में दर्द होता है, जो लेफ्ट हिप है उसमें खांसी के बाद आपको दर्द होता है। और खांसी करते हुए थोड़ा सा यूरिन भी पास हो जाता है, ब्लैडर भी थोड़ा सा वीक होता है। तो इसकी खांसी के साथ गले की जो एफोनिया हो जाता है, मतलब कि आपकी लॉस ऑफ वॉइस हो जाता है, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस और लॉस ऑफ वॉइस अगर हो जाए खांसी के साथ, एफोनिया हो जाए, तो कास्टिकम इज़ द बेस्ट रेमेडी। कास्टिकम को आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 से 4 दफ़ा यूज़ करें, इंशाल्लाह आपको आराम मिलेगा।